इस गरीब दादी के पास एक बकरी होती है जो हर रोज बहुत सारा दूध देती है। फिर दादी और बकरी दूध को बेचने बाजार जाते हैं और दादी बाजार में पहुंच जाती है और दूध को बेचने लगती है। फिर दादी का दूध बिक जाता है और दादी के पास बहुत सारे पैसे आ जाते हैं। फिर दादी एक ट्रैक को खरीद लेती है और हर रोज दादी ट्रैक से दूध सप्लाई करती थी। लेकिन एक दिन ट्रैक खराब हो जाता है और अचानक ट्रैक में भयानक आग लग जाती है और बेचारी दादी मर जाती है। फिर बकरी दादी को देखकर बहुत रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।